हाथ मैंने फैलाए उस रब के सामने, पर मेरे नाम से तूने मन्नत की है। जिस्म से मोहब्बत करने वाले हैं लाखों, मैंने तो तेरी रूह से उल्फत की है, मैंने तो तेरी रूह से उल्फत की है। किस्सा कुछ यूं है कि एक छोटे से शहर में बड़े ख्वाब रखने वाला एक लड़का रहता था। खोया रहता था अपनी दुनिया में, किसी से कुछ भी ना कहता था। चेहरे पे मुस्कान उसका श्रृंगार थी। चाहे कितने भी गम, कितनी भी तकलीफें आई, हर गम हर तकलीफ को वो हंस कर लेता था। आशिक था लफ्ज़ों का, कलम उसकी आशिकी थी। जिस उम्र में दुनिया कलम पकड़ना सीखती है, उस उम्र में वो किस्सों को लफ्ज़ों का रुख दे चुका था। पर अफसोस, अपना हुनर वो जहाँ से छिपाता था, असल दुनिया में प्यार मोहब्बत के मामले में कायर था। इसीलिए ही शायद हमारी कहानी का नायक शायर था। मन उसका मुसाफिर था, इसीलिए शायद बैठे बैठे ख्यालों में 7 समंदर पार जा चुका था। यार काफ़ी थे, पर खुद की तकलीफ खुद ही से बयां करता था। अंदर ही अंदर एक तनाई उसे काटती थी। सब साथ होते हुए भी खुद को कहीं ना कहीं अकेला पाता था। फिर किसी ने सहूलियत दी, तेरी जिंदगी में सब होकर भी अगर तू खुद को अकेला समझता है तो समझ ले मेरे यार, तुझे उपचार नहीं, तुझे प्यार की ज़रूरत है। प्यार, इस लफ्ज़ को उसने कई बार सुना था, पर प्यार होता क्या है? जवाब मिला, जो आसमां से बूंद बनकर बरसे वो होता है प्यार। जो उगते सूरज की मध्यम रोशनी से इस जहां को चमकाए वो प्यार। जो हर चोट का मलहम बने वो प्यार। जिस दिन होगा उस दिन बेमौसम बरसात होगी, आसमां में केसर जैसी झिलमिलाहट होगी, समझ लेना उसी दिन तुम्हें उल्फत होगी। और एक रोज उसके साथ वही हुआ जो किसी दीवाने ने उससे कहा था। फिर उसकी नज़रें मिली एक लड़की से जिसके चेहरे पे नूर, जो दिखने में हूर, जिसकी मासूमियत छिपा रही थी उसका गुरूर। जब उनकी नज़रें मिली तो मानो कुछ पल उनकी दुनिया थम सी गई। दोनों के मन मिलकर भी एक दूरी पे खड़े थे। धीरे धीरे बातें हुई, मुलाकातें हुई, और कब मुलाकातें मोहब्बत में बदल गई पता ही न चला। सुना था इश्क कहीं पलों को बदल देता है, पर यहाँ तो इश्क ने हमारे नायक को ही बदल दिया। लेखक साहब एक नई दुनिया में अपने किरदार को जी रहे थे। वो बेमतलब हंसता था, अपनी मोहब्बत में खोया सा रहता था। सपनों में भी उसे और असल जिंदगी में भी उसे ही महसूस करता था। और वो दिन भी आ गया जिस दिन लेखक साहब अपनी मोहब्बत को हमेशा के लिए अपना बनाने जा रहे थे। उसके चेहरे पे अलग चमक थी, तो चल दिया वो अपने इश्क को अपनी ज़िंदगी के साथ कैद करने। जब बिन बताए वो अपनी मोहब्बत के पास पहुंचा, तब शायद पल रुक सा गया। उसकी मोहब्बत किसी और के साथ खुद का सौदा जो कर रही थी। वो आसमां से होने वाली सुकून भरी बारिश ने गमों को चीरते खड़खड़ाहट का रूप ले लिया। वो केसर बरसते आसमां ने बवंडर का रंग ले लिया था। उसके पैरों से जमी और आसमां से एक पल के लिए छत खिसक गई थी। कितना दर्द होता है ना जब आपका इश्क किसी और से इश्क निभा रहा हो जिसके हकदार आप हो। अब या तो वो उससे इंतकाम लेता, या उसकी यादों के सहारे अपनी ज़िंदगी तबाह कर देता, या इस मुश्किल से निकलकर नई ज़िंदगी का पन्ना शुरू करता। पर उसने वो किया जिसकी उम्मीद किसी ने नहीं की थी। उसने अपने गुस्से को, अपने दर्दों को अपने हुनर में उतारा और दुनिया को अपने लफ्ज़ों का मोहताज कर दिया और अपने लफ्ज़ों से खामोश कर दिया। क्या खूब लिखा था उसने। आशिकी के चक्कर में हर किसी ने जान है गवाई,
मैं ठहरा कमज़ोर, इसीलिए मैंने कलम है उठाई। हमारे साथ धोखा और हम ही से एतबार। तुम सच्चे मोहब्बत की बात करते हो, आजकल 2 कौड़ी में बिकता है वो सच्चा प्यार। जो कहते थे तुझ में रब दिखता है, जो कहते थे तुझ में रब दिखता है, आज उनका रब 2 कौड़ी में बिकता है। लिखना बहुत कुछ चाहता हूँ, अफसोस मेरे पास कलम नहीं है। लिखना मैं बहुत कुछ चाहता हूँ, अफसोस मेरे पास कलम नहीं है। हर चीज़ का हल मुमकिन है, पर मेरे दर्दों को कम करे ऐसा कोई मरहम नहीं है। हमारे रेगिस्तान और तुम्हारे हरियाली से नज़ारे हैं, उनके कदमों में चांद हाजिर, और मेरी काली रातों के सहारे वो मजबूर तारे हैं। जिस समय मैं अकेला था, उस समय तुमने झूठी मोहब्बत का हर खेल खेला था, मगर अफसोस मुझे इन चीज़ों का अफसोस नहीं है। मैं मर कर भी जिंदा हूँ और तुम्हें हंसती खेलती जिंदगी में होश नहीं है। माना रेगिस्तान में कांटे बहुत है, माना रेगिस्तान में कांटे बहुत है, पर हरियाली में धोखा देने वाले सांप ज़्यादा है, इसीलिए हर कदम पर मंडराती रहती मौत है। मत भूलना, चांद सूरज की किरणों से उजागर है और तारों के पास खुद की रोशनी का सागर है। माना मैं अकेला हूँ, माना मैं अकेला हूँ, मगर मेरा दिल और मेरी रूह नेक है। तुमने तो इतनों से दिल लगाया है कि अब तो तुम्हारे जिस्म की चाहत रखने वाला हर एक है, अब तो तुम्हारे जिस्म की चाहत रखने वाला हर एक है।